हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब शॉर्ट्स। जैसे कि आप देख सकते हैं, आज मैंने फ़्लिपकार्ट से अपना एक ये पार्सल मंगवाया है। ये है क्रिस्टल बॉल। क्रिस्टल बॉल नेगेटिविटी को दूर करती है, सो मुझे अच्छा लगा ये, इसलिए मैंने ऑर्डर किया। आप फ़्लिपकार्ट से इसे ईज़िली ले सकते हैं। बहुत ही रीज़नेबल प्राइस में ये फ़्लिपकार्ट पर अवेलेबल है। और कहीं सच बताऊँ, जब मैंने इसे निकाला तो मुझे लगा ये टूटा हुआ है। इसे जॉइन करने के लिए 2 वो दिए हुए थे, लेकिन ये टूटना नहीं है। आप बेफ़िक्र होकर इसे मंगा सकते हैं और बहुत ही अच्छा है। ये नेगेटिविटी को दूर करता है और बहुत ही रीज़नेबल प्राइस में है। और साइज़ आपको बड़ा छोटा दोनों में अवेलेबल है। मैंने छोटा मंगाई क्योंकि मुझे छोटी ही ज़रूरत थी। थैंक यू गाइस, प्लीज़ लाइक शेयर एंड कमेंट।